हेलो फ्रेंड्स, जागरणजोश.com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सोबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि करंट अफेयर से रिलेटेड कौन से सवाल बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे। साथ ही उनसे रिलेटेड की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले सवाल के साथ। विश्व भर में किस दिन अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है? यानी कि वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे, या फिर इसे कहते हैं इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे। तो दोस्तों, ये किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को हर वर्ष। आपको यहाँ पे दोस्तों बता दें कि जो सबसे पहले यूनाइटेड नेशंस ने 10 दिसंबर 1948 को मानव अधिकार को अपनाने की घोषणा की थी, लेकिन आधिकारिक तौर पर इसे साल 1950 में इसको मनाने की घोषणा की गई कि ये हर साल अब 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाया जाएगा। तो मानव अधिकारों में मुख्य रूप से आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार और नागरिक और राजनीतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताएं शामिल हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको ये भी बता दें कि हर वर्ष का जो थीम होता है या विषय जिसे हम कहते हैं वो हर वर्ष का अलग होता है। तो इस वर्ष का जो विषय था वो था मानवाधिकारों के लिए युवा कदम उठाएं। तो इस विषय के साथ संयुक्त राष्ट्र का मानना है कि सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए युवाओं की भागीदारी बेहद आवश्यक है। दोस्तों, यहाँ पर आपको भारत के बारे में भी कुछ बता देते हैं। तो यहाँ पे ये जानना आपके लिए ज़रूरी है कि हमारे देश भारत के कॉन्स्टिट्यूशन में मानव अधिकार या फिर हम कह लें ह्यूमन राइट्स की गारंटी भी दी गई है। और हमारे देश में 28 सितंबर 1993 से मानव अधिकार कानून अमल में लाया गया और सरकार ने उसी साल राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यानी कि NHRC, जिसे हम कहते हैं नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसका भी गठन किया था। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा जारी निर्देश के अनुसार किस विभाग के कर्मचारी खादी यूनिफॉर्म पहनेंगे? इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन डी, अर्धसैनिक बल। दोस्तों, आपको यहाँ पे बता दें कि जो अर्धसैनिक बल हैं उसमें कौन कौन से बल आते हैं। तो उसमें आता है CRPF, BSF, ITBP, CISF, NSG और असम राइफल्स। तो अब ये जो हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह, उन्होंने एक निर्देश जारी करते हुए बताया कि अब जो है इस विभाग यानी कि अर्धसैनिक बल के जितने भी लोग हैं वो अब जितने भी कर्मचारी हैं वो खादी यूनिफॉर्म पहनेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, गृह मंत्री अमित शाह द्वारा जारी इस निर्देश के बाद ये सूचना जारी की गई है कि अर्धसैनिक बलों के जवान अब खादी से बनी वर्दी पहनेंगे। जैसा कि दोस्तों आप जानते ही हैं कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं वो भी खादी को बढ़ावा देते रहते हैं और अब जो है अर्धसैनिक बलों के जो जवान हैं वो भी खादी से बनी हुई वर्दी पहनेंगे। और मैंने तो आपको पहले इस वीडियो में बता ही दिया कि अब जो अर्धसैनिक बलों में जो जवान आते हैं उनमें CRPF के जवान, BSF के जवान, ITBP के जवान, CISF के जवान, NSG और असम राइफल्स के जवान हैं। और इन जवानों की जो संख्या है वो लगभग 10 लाख से भी अधिक है। और इस कदम से जो खादी ग्राम उद्योग है दोस्तों, उसकी आमदनी दोगुनी हो जाने की जो है वो बात कही जा रही है। और अभी की जो आमदनी है वो करीब 75,000 करोड़ रुपए की आमदनी है। और ये भी कहा जा रहा है दोस्तों कि इन कपड़ों की जो खरीद की बात कही जा रही है वो केंद्रीय खादी एवं ग्रामीण आयोग से उसकी बातचीत ऑलरेडी शुरू कर दी गई है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना। हमारी वेबसाइट जागरणजोश.com पर अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है www.jagranjosh.com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको करंट अफेयर्स के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज करंट अफेयर्स मिल जाएंगे।
जहां आप मंथ के हिसाब से करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं। जब आप करंट अफेयर्स टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें लेटेस्ट, नेशनल, इंटरनेशनल, स्पोर्ट्स, टेक्नोलॉजी और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं। अब बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट यानी कि UNDP द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत की रैंकिंग क्या है? इसका सही जवाब है दोस्तों 129। दोस्तों आपको बता दें कि मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के मामले में भारत ने रैंकिंग में एक पायदान का सुधार दर्ज किया है। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि UNDP की तरफ से साल 2019 के जारी ह्यूमन डेवलपमेंट रैंकिंग में कुल 189 देशों में भारत 129वें स्थान पर है। और इस जो रैंकिंग ये निकाली गई है उसमें जो टॉप 5 कंट्रीज़ हैं उनके बारे में भी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो जो फर्स्ट रैंक पे हैं वो है नॉर्वे, सेकंड रैंक पे है स्विट्ज़रलैंड, थर्ड रैंक पे जो है वो है ऑस्ट्रेलिया और फोर्थ रैंक पे है आयरलैंड, वहीं फिफ्थ रैंक पे इसमें जर्मनी है। तो इस सूची में जब पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान ने भी 3 पायदान की छलांग लगाई है और पाकिस्तान 150वें से 147वें पायदान पर पहुंच गया है। इसमें दोस्तों ये भी कहा गया है कि भारत में 2005 से 2015-16 के बीच 27.1 करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला गया है। और ये जो बात कही गई है वो UNDP की भारत में स्थानीय प्रतिनिधि जो हैं जिनका नाम है शोको नोडा, उनके द्वारा बयान एक जारी किया गया था, उसमें ये बात कही गई थी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। निम्नलिखित में से किसे विश्व के प्रमुख खेल पर्यटन स्थल के रूप में चयनित किया गया है? इसका सही जवाब है अबू धाबी। दोस्तों आपको बता दें कि अबू धाबी को मस्कट में आयोजित वर्ल्ड टूरिज्म अवार्ड्स यानी कि WTA के 26वें संस्करण में दुनिया के अग्रणी खेल पर्यटन स्थल के रूप में चुना गया है। ये लगातार 7वीं बार ऐसा हुआ है कि अबू धाबी को इस प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए चुन लिया गया है। अबू धाबी में प्रतिवर्ष फार्मूला 1 रेसिंग, मैराथन, वर्ल्ड टेनिस चैंपियनशिप, विश्व गोल्ड चैंपियनशिप आदि का आयोजन किया जाता है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। किस हिंदी कवि को हाल ही में गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? इसका सही जवाब है दोस्तों वो है ऑप्शन ए विश्वनाथ प्रसाद। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को हाल ही में गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित कर लिया गया है और इस पुरस्कार के तहत उनको 50,000 रुपये, शॉल और स्मृति चिन्ह प्रदान किया जाएगा। उनकी जो प्रसिद्ध रचनाएं हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। उनकी प्रसिद्ध रचनाओं में जो शामिल हैं उसमें रचना की सारोकार, कविता क्या है, साथ चलते हुए और अस्थि और भक्ति जैसी जो है रचनाएं शामिल हैं। इससे पहले उन्हें व्यास सम्मान, रूस का पुष्किन सम्मान, शिक्षक श्री सम्मान और साहित्य भूषण सम्मान, इसके साथ साथ हिंदी गौरव सम्मान भी मिल चुका है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। निम्नलिखित में से किस पूर्व वायुसेना प्रमुख के नाम पर राफेल विमानों के टेल नंबर जारी किए जाएंगे? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी BS धनोआ। जैसा कि दोस्तों आप जानते ही हैं कि राफेल विमान की भारत ने खरीद की है और BS धनोआ ने इसमें एक अहम भूमिका निभाई थी, इसीलिए उनको ये सम्मान दिया जा रहा है कि जो राफेल विमानों के टेल नंबर जारी किए जाएंगे उसमें BS धनोआ का नाम शामिल होगा। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि अभी जो है एयर चीफ मार्शल जो हैं वो RKS भदौरिया हैं, उनसे पहले ही जस्ट पहले ही अभी कुछ दिन पहले ही BS धनोआ जो है वो सेवानिवृत्त हुए हैं, वो रिटायर हुए हैं और भारतीय वायुसेना ने पूर्व एयर चीफ जो मार्शल हैं यानी कि BS धनोआ हैं उनके सम्मान के लिए 30 राफेल विमानों में टेल नंबर BS धनोआ के नाम से जारी करने की घोषणा की है। उन्होंने विमान की खरीद में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, जिसके चलते उन्हें यह सम्मान दिया जा रहा है। 36 राफेल विमानों में से 6 विमान प्रशिक्षक हैं जबकि 30 विमान लड़ाकू हैं। प्रशिक्षक विमान जो हैं दोस्तों वो 2 सीट वाले होंगे और उनमें लगभग वो सभी सारी चीज़ें होंगी जो लड़ाकू विमानों में होंगी। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों कि आपने वीडियोस हमारे देखे ही होंगे, उसमें हमने आपको बताया था कि 4 राफेल विमानों की जो पहली खेप है वो मई 2020 तक भारत में आ जाएगी।
बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में स्टॉकहोम्स इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी कि SIPRI द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व में हथियारों की खरीद में कितना प्रतिशत बढ़ोतरी दर्ज की गई है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 5%। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की और इस रिपोर्ट के मुताबिक ये बताया गया कि साल 2018 में विश्व में हथियारों की बिक्री 5% की वृद्धि हुई है उसमें, और रिपोर्ट के अनुसार 100 सबसे बड़े हथियार निर्माताओं का कुल टर्नओवर 420 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। वैश्विक हथियार बाजार में अमेरिकी निर्माताओं की हिस्सेदारी 59% की है और अमेरिका के बाद इसमें रूस सबसे बड़ा हथियार निर्माता देश है और वैश्विक हथियार बाजार में रूस की जो हिस्सेदारी वो 8.6% है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। भारत और चीन के बीच आरंभ हुए द्विपक्षीय सैन्य युद्धाभ्यास का क्या नाम है? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी हैंड इन हैंड। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि भारत और चीन के जो बीच में हैंड इन हैंड नामक युद्ध अभ्यास की शुरुआत हो गई है और ये अभ्यास 7 दिसंबर से आरंभ हुआ, जो कि अब 20 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। इसका आयोजन शिलोंग के निकट उमरोई में किया जा रहा है। इस युद्ध अभ्यास में दोनों देशों के 130 जवान भाग लेंगे, यानी कि चाइनीज़ जो जवान होंगे वो 130 होंगे और भारत के जो जवान होंगे वो 130 होंगे। इसके तहत दोनों देश विभिन्न सैन्य गतिविधियों के अलावा आतंकवाद के खिलाफ विशेष ऑपरेशन के लिए प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको बता दें, जो इसकी हैंड इन हैंड जो ये एक्सरसाइज है उसकी जो शुरुआत हुई वो साल 2007 में हुई थी और ये चाइना में एक जगह है कुनमिंग, इसकी शुरुआत वहाँ पे हुई थी। और इसका जो सेकेंड एडिशन था वो दोस्तों हुआ था बेलगाम कर्नाटका में, यानी कि भारत में। और उसके बाद फिर कुछ सालों तक के लिए इस एक्सरसाइज को रोक दिया गया था। उसके बाद करीब 5 साल बाद इस एक्सरसाइज को फिर से शुरू किया साल 2013 में। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपसे जो सवाल पूछा था उसमें हमने आपसे पूछा था कि ऑनलाइन वीडियो स्ट्रीमिंग कंपनी नेटफ्लिक्स ने भारत में कंटेंट पर कितने करोड़ रुपए का निवेश करने की घोषणा की है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 3000 करोड़। दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका सही जवाब दिया है और इसका जो सही जवाब है वो जैसा कि मैंने आपको बताया 3000 करोड़ है। भारत में ऑनलाइन वीडियो स्ट्रीमिंग कंपनी नेटफ्लिक्स 3000 करोड़ रुपए का निवेश करेगी और ऑनलाइन वीडियो स्ट्रीमिंग कंपनी नेटफ्लिक्स के अमेरिका में 8 साल में पहली बार ग्राहक कम हुए हैं। ये चिंताजनक बात है नेटफ्लिक्स कंपनी के लिए और नेटफ्लिक्स के अप्रैल-जून तिमाही के नतीजे अच्छे नहीं रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको यह भी बता दें कि अमेरिका में कंपनी के 1.3 लाख सब्सक्राइबर घट गए हैं। विश्व भर में नेटफ्लिक्स के सब्सक्राइबर की संख्या फिलहाल 15.16 करोड़ है। इससे पहले 2011 में अमेरिका में नेटफ्लिक्स के सब्सक्राइबर घटे थे। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। निम्नलिखित में से किस देश पर वाडा द्वारा प्रतिबंध के बाद ये आगामी ओलंपिक खेलों में भाग नहीं ले पाएगा? आपके ऑप्शंस हैं यूक्रेन, रूस, दक्षिण कोरिया या पाकिस्तान। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और यूं ही देखते रहें जागरणजोश.com।